खांसी में एंटीबायोटिक लेते हो, सच सुनो, तुम अपनी बॉडी को नुकसान कर रहे हो। हाँ, पहले सिरप, फिर कुछ स्ट्रॉन्ग दो भैया और एंटीबायोटिक ले लेते हो। प्रॉब्लम यह है कब सिरप में फीलिंग्स को दबा देता है, डिजीज कुछ नहीं कम हुआ। और एंटीबायोटिक वो सिर्फ बैक्टीरिया में कम करती है। रियलिटी देखो, 90% खांसी वायरस से होती है। वायरस पे एंटीबायोटिक की कोई इफेक्ट नहीं होता है। मतलब क्या हुआ, दवाई ली, पैसा खर्च किया और साइड इफेक्ट भी ली और काम कुछ नहीं हुआ। जो तुम्हें लगता है एंटीबायोटिक से ठीक हुआ, एक्चुअली तुम्हारी बॉडी ने ठीक किया। 5 से 7 दिन में तुम्हारा बॉडी अपने इम्यून सिस्टम से वायरस को मात दे देती है। तो फिर सच में क्या काम करती है? पानी पियो, भाप लो दिन में 3 से 4 बार और रेस्ट, बॉडी को टाइम दो। हेल्थ केयर प्रोफेशनल, ये सब डेली पैटर्न। लोग गलत दवा ले लेते हैं और इंडिया में ऐसा रोज होता है।